नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम स्टडी में आपका स्वागत है। इस वीडियो में एसएससी सीएचएसएल या एसएससी 10+2 में जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। एसएससी सीएचएसएल की 1 जुलाई से एग्ज़ाम स्टार्ट हो गई है। आज है 6 जुलाई, तो 6 जुलाई से संबंधित थर्ड शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछे गए उनके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। 1 जुलाई से लेकर 5 जुलाई तक जितने भी एग्ज़ाम हुई उन सभी का एनालिसिस हमने इस चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो आप उनको भी ज़रूर देखिए। ये व्हाट्सएप नंबर है, इन नंबरों पर आप अगर एग्ज़ाम हो तो जितने क्वेश्चन आपको याद रहें इस व्हाट्सएप नंबर पर ज़रूर सेंड करें ताकि हमें सुविधा हो सके। ये क्वेश्चन भी इन व्हाट्सएप नंबर पर आए हुए हैं, उन्हीं में से हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके बताना ये वीडियो आपको कैसे लगा। पहला क्वेश्चन है, सिनकोना पौधे के किस भाग से कुकिंग प्राप्त किया जाता है? तो सिनकोना पौधे के तने की छाल से कुकिंग प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता थे? तो भारत के राष्ट्रगान जनगण मन उसके रचयिता थे रविंद्रनाथ टैगोर। एसएससी सीएचएसएल में 3-4 क्वेश्चन पीछे की एग्जाम से पूछे जा रहे हैं, तो आप इन सभी वीडियो को जरूर देखिए। अगला क्वेश्चन है, किस देश में सूची स्तंभ या पिरामिड पाए जाते हैं? तो मिस्र देश में सूची स्तंभ या पिरामिड पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन 1942 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बृहस्पति के कितने चंद्रमा हैं? तो बृहस्पति के 16 चंद्रमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु घड़ी किस प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है? तो परमाणु घड़ी वो पीजोइलेक्ट्रिक प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है। अगर अभी तक अपना यूट्यूब चैनल एग्जाम स्टडी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आगे की वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 घंटे में पृथ्वी कितने देशांतर घूमती है? तो 1 घंटे में पृथ्वी 15 डिग्री देशांतर घूमती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत के वर्त प्रायद्वीपीय पठार का भाग नहीं है? तो मध्य प्रदेश राज्य भारत के वर्त प्रायद्वीपीय पठार का भाग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के नज़दीक वायुमंडल की सबसे निचली परत है? तो पृथ्वी के नज़दीक वायुमंडल की सबसे निचली परत है वो है अक्षोभ मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए मेरे वतन के लोगो देशभक्ति गीत किसने लिखा था? तो ये ए मेरे वतन के लोगो ये देशभक्ति गीत प्रदीप ने लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री थे वाई.बी. चौहान। हमने मुख्यमंत्री से संबंधित मुख्यमंत्री, राज्यपाल और राजधानी से संबंधित इस चैनल पर वीडियो अपलोड कर रखा है, आप उस वीडियो को जरूर देखिए। हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन मुख्यमंत्री, राज्यपाल या राजधानी से पूछा जा रहा है, तो आप उस वीडियो को देख लो तो उसके बाद एक भी क्वेश्चन ये मुख्यमंत्री, राज्यपाल और राजधानी से एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध शिलोत्कीर्ण जिसको कहते हैं पत्थर काट कर बनाया गया उसे शिलोत्कीर्ण कहते हैं, मंदिर कहाँ स्थित है? ये मंदिर एलोरा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्किम के राज्यपाल हैं? तो सिक्किम के राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदिरों की पुण्य भूमि भारत के किस राज्य को कहा जाता है? तो मंदिरों की पुण्य भूमि भारत के तमिलनाडु राज्य को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनईएफटी का पूरा नाम क्या है? निफ्ट है, उसका पूरा नाम है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रेन। ये एनईएफटी का फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? तो गुरुत्वाकर्षण की खोज न्यूटन ने की थी। हमने सामान्य विज्ञान से संबंधित भी इस चैनल पर 5-6 वीडियो अपलोड कर रखे हैं, तो आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखिए
उनमें से 3-4 क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेंज का नियम किससे है? तो लेंज का नियम है वो ऊर्जा संरक्षण के नियम से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का सबसे पुराना संयुक्त स्टॉक बैंक कौन सा है? तो भारत का सबसे पुराना संयुक्त स्टॉक बैंक है वो इलाहाबाद बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय मानक समय आधारित है। तो भारतीय मानक आधारित समय वो 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे। तो स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे सी राजगोपालाचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है खरीफ के मौसम का समय। तो खरीफ के मौसम का समय है जून से सितंबर। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और अगर आपकी भी एग्ज़ाम हो तो आप इन व्हाट्सएप नंबरों पर जितने क्वेश्चन याद रहें वो सेंड ज़रूर करें ताकि हमें सुविधा हो सके। धन्यवाद दोस्तों। इस चैनल पर हम करंट अफेयर, सामान्य ज्ञान, जीके, सामान्य विज्ञान से संबंधित और एग्जाम को ध्यान में रखते हुए महत्वपूर्ण प्रश्न और पीछे के एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों की वीडियो अपलोड करते रहते हैं। भर्ती से संबंधित सूचना, एडमिट कार्ड, रिजल्ट, आंसर की के भी वीडियो अपलोड करते रहते हैं। अगर अभी तक यूट्यूब चैनल एग्जाम स्टडी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आगे की वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। जितने भी व्हाट्सएप, फेसबुक जितने भी ग्रुप हैं उन सभी में इस वीडियो को शेयर करना। तो बने रहिए आप इस यूट्यूब चैनल एग्जाम स्टडी पर डेली नई अपडेट के साथ।